दोस्तों जब श्रेयस अय्यर ने यहाँ पे लगा दिया अपने करियर का तीसरा शतक, वो भी ऑस्ट्रेलिया जैसी महान टीम के खिलाफ, तब उनका अग्रेशन यहाँ देखने लायक था। जी हाँ दोस्तों, श्रेयस अय्यर ने यहाँ पे काफ़ी सालों के बाद इंजरी में जूझते हुए आखिरकार आज यहाँ पे अपने आप को साबित किया है और एक बहुत ही बेहतरीन शतक आज इस मैच में इन्होंने लगाया, जिसके बाद इनका लायन रोड सेलिब्रेशन काफ़ी ज़्यादा प्रचलित है और आज भी उन्होंने वही सेलिब्रेशन करके दिखाया है। तो दोस्तों आपको कैसा लगा श्रेयस अय्यर का आज का ये लायन रोड सेलिब्रेशन? कमेंट करके हमें एक बार ज़रूर बताइएगा।